ગુજરાત માં ફ્લેશલાઇટ લે લઈને સૌપ્રથમ કામગીરી શરૂત પોલીસ કરી સુરત પોલીસ થોડા દિવસ પહેલા ગાડી માં ફ્લેશલાઇટ નાખીને ફરતા 150 ચાલકો વિરુદ્ધ દંડની કાર્યવાહી હાતરી હતી ત્યારે પકડાયેલા વાહન ચાલકો લોકો પોલીસ થી બચવા અવારનવાર બહાના કરતા હોય છે કે જેથી પોલીસ સે આપેલી મેકેનિક અને ગાડીના શોરૂમના મેનેજરોને સાથે રાખીને આ કામગીરી કરી હતી તો આ ઉપરાંત ગાડીઓમાં હાઈ વોલ્ટેજ ફ્લેશ લાઇટ અકસ્માતો માટે સૌથી વધુ જવાબદાર હોય છે આ લાઇટો ગાડી ચલાવતા વ્યક્તિની આંખો પર પડતા આંખ સામે અંધારા આવી જતા હોય છે અને અકસ્માત સર્જાય છે જોકે આવી લાઇટોને લઈને ગુજરાતમાં સૌ પ્રથમ સુરત પોલીસે એક ખાસ આયોજન કર્યું सूरज सिटी में अभी माननीय सी पी एस की सूचना से जो प्रोजेक्टर हेडलाइट लगाते हैं जो वाइट कलर की बहुत ज़्यादा चमकती है उनके खिलाफ़ हमने शहर में वाहन चेकिंग के दौरान अभियान चलाया और कल डेढ़ सौ जितने वाहनों के खिलाफ कार्रवाई की गई का और साथ में हमने स्कोडा की जो टेक्निकल टीम है उन्होंने सपोर्ट किया हमें उस समय की वो आइडेंटिफाई करने के लिए कि लाइट है वो बाद में मॉडिफाई करवाई हुई है या ओरिजिनल लाइट है तो उन्होंने साथ में रख के पुलिस का सहयोग किया और ज़्यादातर जो वाहन चालकों के खिलाफ कार्रवाई की गई तो मैक्सिमम लोगों को ये था कि मेरी जो लाइट है वो ओरिजिनल है बाद में उनको वहाँ पे बताया गया और साथ में ये समझ की गई कि जो प्रोजेक्टर लाइट है उसकी वजह से गाड़ी में आग लग सकती है बहुत सारे आग के इंसिडेंट हुए हैं वो प्रोजेक्टर लाइट की वजह से हुए हैं और प्रोजेक्टर लाइट लगाते ही ओरिजिनल जो कंपनी की वारंटी मिलती है आपको वो तुरंत ही ख़त्म हो जाती है तो इनकेस कोई एक्सीडेंट होता है तो बाद में गाड़ी उसमें कवर नहीं हो पाएगी और ये रोड पे भी बहुत ख़तरनाक है सामने जो ड्राइवर आता है उसको बिल्कुल कुछ नहीं दिखाई देता है तो उसमें सामने कोई वाहन आ जाए कोई पैदल चलने वाला यात्री आ जाए इस तरह का कोई भी है तो एक्सीडेंट होने की बहुत ज़्यादा संभावना है तो ये प्रोजेक्टर लाइट जो है इनका यूज़ बिल्कुल नहीं करना चाहिए और अभी ज़्यादातर लोग हम लोग गाड़ियाँ डिटेन करने का अभी शुरू करेंगे रात को भी जब वाहन चेकिंग की तो मैक्सिमम लोग हैं वो फैमिली के साथ जा रहे थे तो ये बहुत ही असर की सूचना है कि साथ में संवेदनशीलता रखनी है परिवार को हैरान नहीं हो इस तरह से पुलिस की कार्यवाही होनी चाहिए तो लोगों की गाड़ियां डिटेन नहीं की गई बट अगर ये कंटिन्यू रहा तो हम लोग ना केवल गाड़ियां डिटेन करेंगे बल्कि जो ये मॉडिफाई करने वाले लोग हैं जो भी जितने भी मैकेनिक हैं ये जहाँ पर भी शोरूम में भी अगर इस तरह की चीज़ें हो रही है तो इन सब लोगों के ख़िलाफ़ में कार्रवाई होगी और अभी कल हमने डेढ़ सौ लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की है ये कंटिन्यू चालू रहेगा और बाद में धीरे धीरे इसको और ज्यादा अगर कंट्रोल नहीं हुआ तो और ज़्यादा बढ़ाया जाएगा तो सभी लोगों से निवेदन है कि ये अगर मॉडिफाइड किया हुआ है लाइटें प्रोजेक्टर लगाई हुई है तो उनको हटवा दें नेचुरल जो कंपनी ने आपकी लाइट लाइट दी है वो कंपनी आपकी गाड़ी की वारंटी के लिए रोड पे सेफ्टी के लिए और आपकी गाड़ी में कोई अकस्मात नहीं उन सब के लिए बहुत अच्छा थैंक यू